Hello friends, hello students. My name is Manisha Yadav. I am an assistant professor in Department of Electronics and Communication Engineering, Institute of Engineering and Technology, Dr. Ram Manohar Lohia, Awadh University, Ayodhya. As we all know that in India nowadays, coronavirus is spreading. We are on the third stage of spreading of coronavirus. And yesterday, our Prime Minister Modi ji has already declared that for next 21 days we will be locked down in our houses to prevent the spreading of this virus. So because it's a crucial time for students and semesters, it is a peak time of semesters, so a syllabus is quite lagging. As per initiative of AICTE, as per initiative of MHRD and various guidelines by the various IITs, and as per instruction of our university and directors are also, we are providing to the students various e-contents of related subjects. In this sequence, I have already provided notes of first and second unit of cybersecurity in the WhatsApp group, that is EC second year WhatsApp group. Already I have given assignment for first and second unit, and I hope students are reading those notes and trying to solve those assignment questions. I have clearly written as a general instruction below the assignment questions that each and every students will have to give a Viva at the time of submission of that assignment. So please don't take it as a as easy. Please go through those notes. And to make ease of understanding, here today I am explaining first unit. Okay, so before starting, I would like to give you the brief introduction of first unit, that is introduction to information system, types of information system, development of information system, introduction to information security, need to information security, threats to information security, information assurance, cyber security analysis, and various risk analysis of cyber security. So, see, as this subject comprises, the name of this subject comprises two words, cyber and security. So, cyber shabd, जब हमारी generation, जब हम लोग schools में, colleges में थे, उस time बहुत सुनने को मिलती थी. अब ये cyber शब्द थोड़ा सीमित हो गया है. कैसे सीमित हो गया है? पहले हम इंटरनेट को एक्सेस करने के लिए साइबर कैफेज़ में जाते थे. साइबर कैफेज़ कहते थे वो एक तरह के जनरल स्टोर्स के काइंड ऑफ एक छोटे से शॉप्स होते थे. जैसे जनरल स्टोर्स हमें डिफरेंट चीज़ें प्रोवाइड करता है, साइबर कैफेज़ हमें डिफरेंट फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करता था. वहाँ पर कई सारे कंप्यूटर्स होते थे, कई सारे इंटरनेट के प्रोवाइडर्स की सर्विसेज होती थी, पेरिफेरल डिवाइसेस होती थी, जहाँ से हम अपनी इंटरनेट से रिलेटेड कई सारे फंक्शंस करते थे और बदले में हम उनको कुछ पैसे देते थे. सो ये साइबर सिक्योरिटी का कॉन्सेप्ट कहाँ से आया, ये साइबर सिक्योरिटी क्यों ज़रूरी है, ये सारी की सारी चीज़ें और हम ये साइबर सिक्योरिटी कैसे अचीव करेंगे, ये सारी की सारी चीज़ें हम इस सब्जेक्ट में पढ़ेंगे, जो कि हमारे फोर यूनिट्स में इसका डिराइव किया गया है, पूरे के पूरे इसके ऑब्जेक्टिव्स को. ठीक है, सो फर्स्ट यूनिट हमारी पूरी की पूरी रिलेटेड है साइबर सिक्योरिटी की ढाल से. और साइबर सिक्योरिटी की ढाल क्या है? हमारी इंफॉर्मेशन. बिकॉज इंटरनेट हम क्यों यूज़ करते हैं? इंटरनेट हम यूज़ करते हैं इंफॉर्मेशन को एसेस करने के लिए. जब भी हमारे पास कोई क्वेश्चन आता है, जब भी किसी के मन में कोई क्वेश्चन आता है, इनफैक्ट स्टूडेंट्स के पास भी आजकल जैसे ही कोई क्वेश्चन आता है तो कोई भी स्टूडेंट हमें नहीं लगता कि वो टीचर के पास जाता है. सबसे पहले वो कहाँ जाता है? सबसे पहले वो अपने मोबाइल के पास जाता है और गूगल खोलता है. गूगल में वो क्वेश्चन टाइप करता है या वो अपनी क्वेरी को खोजने की कोशिश करता है और तुरंत इमीडिएट रिजल्ट्स, उसको कई सारे रिजल्ट्स मिल जाते हैं. सो व्हाट वी आर डूइंग, वी आर एसेसिंग द इंफॉर्मेशन फ्रॉम इंटरनेट नाउ. सो व्हाट इज इंफॉर्मेशन? फर्स्ट वर्ड इज इंफॉर्मेशन. व्हाट इज एक्चुअली इंफॉर्मेशन? इंफॉर्मेशन इज अ डेटा विच इज रेलिवेंट विद अ पर्टिकुलर मैटर. सो इन्फॉर्मेशन क्या है? इन्फॉर्मेशन सूचना. सूचना क्या है? कि क्या हमारे आसपास चल रहा है, क्या हमारे विषय में चल रहा है, क्या क्या हमारे सब्जेक्ट में चल रहा है, हमारे करिकुलम में चल रहा है, हमारे कॉलेज में क्या चल रहा है, हमारे घरों में क्या चल रहा है, इस चीज़ की जानकारी रखने को ही हम कहते हैं सूचना लेना. और सूचना ही क्या है? हमारी इन्फॉर्मेशन है.
कई तरह की हो सकती हैं, पर्सनल इंफॉर्मेशंस हो सकती हैं, किसी की प्रोफेशनल इंफॉर्मेशंस हो सकती हैं, अगर कोई कोई डिवाइस है, कोई कंपोनेंट है या कोई प्रोडक्ट है तो उसकी मेकिंग इंफॉर्मेशन हो सकती है, मैन्युफैक्चरिंग इंफॉर्मेशन होती है, मींस किसी भी पर्टिकुलर प्रोडक्ट की, टेक्नोलॉजी की, किसी पर्सन की, किसी कमोडिटी की, किसी भी चीज़ की डिटेलिंग जो हम लेते हैं, दैट कम्स अंडर द इंफॉर्मेशन. ओके, सो नाउ व्हाट आर द नेक्स्ट टॉपिक इज व्हाट आर द components of information system. Basically there are 5 or 6 components of information system. First one is us, totally us, that is people. We people are the first component of information system. Another is hardware, because we are studying this topic under the cyber security subject, which is totally related with the internet access, and that is wireless actually. So जब हमारा wired communication होता है, wired communication में जो information हम access करते हैं, इनफैक्ट उसमें भी कुछ हमारे हार्डवेयर हो सकते हैं, कुछ सॉफ्टवेयर हो सकते हैं, बट इन केस ऑफ जब हम वायरलेस इन्फॉर्मेशन एसेस कर रहे हैं, देन ऑल्सो देर आर सेवरल हार्डवेयर्स इंक्लूडेड फॉर शेयरिंग ऑफ इन्फॉर्मेशन, एंड देर आर सेवरल सॉफ्टवेयर्स आर ऑल्सो इंक्लूडेड. सो हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर्स आर ऑल्सो अ कॉम्पोनेंट ऑफ इन्फॉर्मेशन सिस्टम. नेक्स्ट इज वेरी इंपॉर्टेंट, दैट इज डेटा. Means what is to be exchanged, what is to be shared, that is your data. Next is your network. Means we see that there are several network providers like Airtel, Reliance and etc. etc. BSNL etc. So these are the network providers which provide us a platform to share our information from one place to another place. Now once I have conveyed my message to you, like I am preparing this video lecture for clearing your doubts on your first unit. So जब तक आप मुझे नहीं बताओगे कि नहीं मैम अभी आपने ये टॉपिक नहीं बताया, या ये टॉपिक अभी हमें समझ में नहीं आ रहा है, मीन्स दैट इज़ फीडबैक. विदाउट फीडबैक कोई भी इन्फॉर्मेशन, मैं इस पर्टिकुलर यूनिट की इन्फॉर्मेशन आपको दे रही हूँ, बट जब तक आप मुझे इसका फीडबैक नहीं दोगे कि मुझे ये यूनिट अभी भी समझ में नहीं आया, ये टॉपिक नहीं समझ में आया, सो मैं चीज़ों को और अच्छा नहीं कर सकती. इसीलिए फीडबैक फॉर एनी इन्फॉर्मेशन एक्सचेंज, फीडबैक इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कॉम्पोनेंट. ओके, सो देयर वी हैव people, we have hardware, software, network providers, we have procedures, and we have feedback. This is the components of information system. Now there are several types of information system. See, there is a pyramid of information system. On top of that pyramid, first one is executive information system. एग्जीक्यूटिव इन्फॉर्मेशन सिस्टम क्या होता है, जो टॉप लेवल हायरार्की होती है हमारे मैनेजमेंट की, टॉप लेवल हायरार्की होती है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन की, जो कि हमारे उस ऑर्गेनाइजेशन को ड्राइव कर रहे होते हैं, ऑर्गेनाइज कर रहे होते हैं, उनके पास जो इन्फॉर्मेशन होती है, जो फैक्ट्स होते हैं, जो कि हर लोअर पिरामिड के उन लोगों के पास नहीं होते हैं, वो सारे के सारे इन्फॉर्मेशन जो आती है वो आती है एग्जीक्यूटिव इन्फॉर्मेशन सिस्टम्स के अंतर्गत. इट इज़ फोकस्ड फॉर ईज ऑफ यूज़. It supports unstructured decisions. It concerned with predicting the future. It is highly flexible. It is effective for the management. It uses both internal and external data sources. Now next is what? Next is your decision support system. Decision support system is a computer application program used by senior managers to analyze the business data and presents it in that form in which the users can make business decisions more easily. So it is helpful in ill-structured or semi-structured decisions. It is used by senior managerial levels. It has analytical and modeling capacity. It is concerned with predicting the future. Next is your very important, what we are using in our institute, that is MIS, Management Information System. It is the information system which deals with the technology, people, business process, records, which stores, manipulates and process to produce meaningful data.
मीन्स किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में कितने लोग हैं, क्या कितने हार्डवेयर हैं, सॉफ्टवेयर हैं, कंप्यूटर्स हैं, क्या उनकी टेक्नोलॉजीज़ है, ये सारे का सारा लैब्स हैं, लैब में सामान क्या क्या है, ये सारे का सारा डेटाबेस जिससे हम जहाँ पर स्टोर करते हैं वो हमारा कहलाता है MIS, दैट इज़ मैनेजमेंट इन्फॉर्मेशन सिस्टम। ये आजकल बहुत ज़्यादा यूज़ हो रहा है हर एक ही इंस्टीट्यूट्स में या ऑर्गेनाइजेशंस में। नेक्स्ट इज़ योर ट्रांजेक्शन प्रोसेसिंग सिस्टम। ट्रांजेक्शन प्रोसेसिंग सिस्टम इज इन्वॉल्व वेयर वी आर डूइंग सम ट्रांजेक्शन लाइक फिनेंशियल ट्रांजेक्शंस, ई कॉमर्स ट्रांजेक्शन एट्सेट्रा। इट हेल्प्स टू डिराइव डेटा फॉर ई ट्रांजेक्शंस। नाउ नेक्स्ट इज योर डेवलपमेंट ऑफ इंफॉर्मेशन सिस्टम। देर आर सर्टन स्टेप्स which is designed for developing an information system. First one is define and understand the problem. See, किसी भी information system को बनाने के लिए हमें, या किसी भी product को या किसी भी commodity को बनाने के लिए, सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि हमारी need क्या है, हमारी requirement क्या है, हमारी problem क्या है। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, सबसे पहले हमें करना है defined and understand the problem। Means a particular organization जिसके लिए हम कोई information system create करने जा रहे हैं वो किन किन challenges से जूझ रहा है, उनकी प्रॉब्लम्स क्या है, वो हमें समझना ज़रूरी है। देन व्हाट वी डू, फर्स्ट स्टेप इज़ टू फाइंड द स्कोप ऑफ द प्रॉब्लम एंड डिटरमाइन द सॉल्यूशंस। नाउ नेक्स्ट क्या है, डेवलप एन अल्टरनेटिव सॉल्यूशन। सी, ज़रूरी नहीं कि हमारा जो फर्स्ट सॉल्यूशन निकल गया है दैट इज़ ऑप्टिमाइज सॉल्यूशन। सो टेक टू और थ्री इटरेशंस ऑफ एनी सॉल्यूशन। नाउ डिराइव एन अल्टरनेटिव सॉल्यूशन। थर्ड वन इज, once we have taken iteratives of 2 and 3 solutions, now choose any one that is best solution of that organization and now implementation of that solution. Now implementation of that solution comprises, first one is hardware selection and acquisitioning, software development programming, testing units, training and documentation, conversions, production and maintenance, etc. So these all about the development of information system. So we have studied what is information, what is information system, what are the components of information system, what are the role of information system, and how to develop an information system for a particular organization, and what are the steps are included for designing and development information system. Now, what is information security? Information security, two words are there. जब हम लोग आमने सामने खड़े होकर बात कर रहे हैं तब क्या होता है, हम आपसे कुछ कह रहे हैं, हम अगर हम किसी बात को लाउडली कहते हैं तो मे बी वहाँ हमारे पास में जो तीसरा व्यक्ति खड़ा है वो भी हमारी बात को सुन रहा है। बट समटाइम्स हम चाहते हैं कि हमारी बात को कोई तीसरा व्यक्ति ना सुने, तो हम क्या करते हैं, थोड़ा धीरे बोलते हैं, थोड़ा करीब जाके बोलते हैं। नाउ इट इज़ पॉसिबल इफ़ द डिस्टेंस इज़ क्वाइट लो, बट जब हमारी डिस्टेंस ज़्यादा है तो हम क्या करते हैं, हम वायरलेस कम्युनिकेशन को ऑप्ट करते हैं। सिंस योगा इज़ आर इन सेकेंड ईयर, सो आई एम नॉट going in depth for wired and wireless communication. There are several technologies, there are several protocols, apps and etc. for wireless communication that you will be studying in for the third year and final year of your BTech. But right now just go through the basic understanding of this topic. So what is information system? Once the information is on wireless channel, that is, then it is, there is more possibility to be theft. Means हमारी information की चोरी हो जाने की, hack हो जाने की उस समय ज़्यादा possibility है, तो हमारी अपनी information को उस समय secure करना होता है। कुछ जो हमारे information security के parameters हैं जिससे हमें prevent करना होता है अपने data को, information को, that is data theft, data loss, law, data thefts, data loss, loss of reputation, financial loss. See, आप लोग देखते होंगे कि आजकल हम fake payments बहुत सारे हो जाते हैं. What is information security? So information security is something about like to secure our information to be hacked, to be theft from an unauthenticated user. There are several parameters like data theft, data loss, loss of reputation, loss of originality, and financial losses also. Now, what is need of information system, information security?
So there are several needs. Like first one is confidentiality. What is confidentiality? Actually, confidentiality, that is gopniyata. Hum chahte hain ki hamari information jiske liye hum bhej rahe hain sirf usko hi mile. That comes under the parameter, that is confidentiality. Another one is authentication. कई बार हमें क्या होता है कि हमें किस कोई एक फॉरवर्डेड वीडियो मिलता है बट हमको उसका ओरिजिन नहीं पता होता है कि वो वीडियो कहाँ से आ रहा है, कहाँ से ओरिजिनेट हुआ है, वेदर इट इज़ ओरिजिनेटेड फ्रॉम एन ऑथेंटिकेटेड पर्सन और इट इज़ अ फेक वीडियो. सो ऑथेंटिकेशन ऑफ इन्फॉर्मेशन इज़ वेरी इंपॉर्टेंट पैरामीटर. अनदर वन इज़ नॉन रेप्यूडिएशन. नॉन रेप्यूडिएशन इज समथिंग लाइक कि होता क्या है कई बार जब एक सर्वर होता है और एक हम यूज़र होते हैं जो हम किसी सर्विस प्रोवाइडर से इंटरनेट एक्सेस कर रहे होते हैं, अपना डेटा उस पर अपलोड कर रहे होते हैं और डाउनलोड कर रहे होते हैं. तो होता क्या है, नॉन रेप्यूटेशन मीन्स कई बार जब एक सेंडर ने किसी रिसीवर को कोई डेटा ट्रांसमिट किया, ठीक है, और होता क्या है कि बीच में कोई हैकर आ गया है. अब वो क्या कर रहा है कि वो डेटा रिसीवर को तो मिल गया है बट हैकर क्या कहता है, हैकर कहता है कि नहीं हमें ये डेटा अभी नहीं मिला है, आप इसको एक बार फिर से भेजिए. मीन्स वो नेगेटिव एक फीडबैक दे देता है. तो उस केस में क्या होता है कि सेंडर फिर से एक बार डेटा अगेन ट्रांसमिट कर देता है. सो दैट कम्स अंडर द इन्फॉर्मेशन थेप्ट. हो क्या रहा है कि इन्फॉर्मेशन उनको तो मिल गई थी जिसको चाहिए थी बट बीच में जो हैकर ने हमारी इन्फॉर्मेशन जो कि उसको चाहिए थी उसने एक नेगेटिव एक्नॉलेजमेंट भेज दिया कि हमें अभी उसको नहीं मिली है. सो सेंडर को तो ये पता नहीं है कि एक्नॉलेजमेंट कहाँ से आया है. तो वो क्या करता है, वो अगेन अपनी इन्फॉर्मेशन को ट्रांसमिट कर देता है और दिस टाइम वो जो हैकर होता है वो हमारी एक्सेस कर लेता है. ठीक. अनदर वन इज इंटीग्रिटी. इंटीग्रिटी मीन्स अनदर पैरामीटर ये है कि कोई डेटा हमारे पास जब आ रहा है तो हम ये कैसे पता करेंगे कि जिससे हमें चाहिए था उसी से आ रहा है. देयर आर लिटिल बिट डिफरेंसेज इन ऑल दिस फोर पैरामीटर. सो इंटीग्रिटी मीन्स कहाँ से ये डेटा आ रहा है, इस चीज़ की सोर्स की पहचान, और जहाँ से हमें चाहिए था क्या वहीं से ये डेटा आ रहा है. अगर डेटा सही भी है तो भी दैट कम्स अंडर द पॉइंट ऑफ इंटीग्रिटी. ठीक है. तो आगे अगर आपको कोई डाउट होगा तो आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं अपने क्वेश्चंस, तो मैं उन पर्टिकुलर टॉपिक्स को भी एक्सप्लेन कर. सो आपके जो भी डाउट्स हैं वो आप क्वेश्चंस व्हाट्सएप करके या मुझे कॉल करके भी क्लियर कर सकते हैं. अदरवाइज मैं उनको उनका भी वीडियो बना के उन क्वेश्चंस का कोशिश करूँगी कि मैं अपलोड कर दूँ आपके पास. ठीक है. नाउ मूविंग ऑन टू फर्दर, देयर आर वेरियस थ्रेट्स टू इन्फॉर्मेशन सिक्योरिटी. लाइक हम सब ने नाम सुना होगा वायरस. आजकल तो बहुत ज़्यादा ही सुन रहे हैं वायरस. बट हमारे इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी के जो थ्रेट्स हैं दे कैन बी लाइक सॉफ्टवेयर अटैक्स, थेप्ट ऑफ इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी, आइडेंटिटी थेप्ट, थेप्ट ऑफ इक्विपमेंट और इंफॉर्मेशन, सेबोटेज एंड इंफॉर्मेशन एग्जॉशन. सो ये थेप्ट थ्रेट्स होते क्या हैं, थ्रेट्स क्या होते हैं, थ्रेट्स मतलब खतरे. खतरे क्या क्या है हमारी इन्फॉर्मेशन सिक्योरिटी को, किन किन चीज़ों से. तो सबसे ज़्यादा जो हमारे होते हैं वो अटैक्स और हैक्स होते हैं. आप लोगों ने आजकल सुना भी होगा कि बहुत सारे वायरस आ गए कंप्यूटर में, बहुत सारे वायरस आ गए. बट इन सब के अलग अलग टाइप्स होते हैं. वो सारी की सारी चीज़ें हमारी आती हैं इसमें थ्रेट्स टू इन्फॉर्मेशन सिक्योरिटी में. जो सबसे पहला है हमारा दैट इज़ सॉफ्टवेयर अटैक. सॉफ्टवेयर अटैक में भी कई सारे टाइप्स होते हैं लाइक वायरस, वॉर्म्स, ट्रोजन हॉर्सेस एट्सेट्रा. अनदर इज term is malware. What is malware? See, malware is combination of two word, that is malicious and software. Malicious means kuch bhi wo jo kharab cheez hai, that is malicious. Malnutrition, mal is a root word, ml is a root word. Isko hum use karke, jaise ki aapne padha hoga apni basic english jab aap school mein padh rahe honge, mal, mal is a root word. Like agar hum ye jiske bhi aage lagate hain to isse hamare vocab banti hai. To malicious means लाइक माल न्यूट्रिशन आपने सुना होगा, मतलब कुपोषित या ख़राब चीज़ों के लिए हम माल लगाते हैं ML. तो मालिशियस मतलब ख़राब और सॉफ्टवेयर, इन दोनों को मिला के हमने बनाया मालवेयर. मालवेयर मतलब वो सॉफ्टवेयर जो हमारी इन्फॉर्मेशन को ख़राब करने के लिए, हमारे कंप्यूटर को स्पॉइल करने के लिए, इन्फॉर्मेशन को थेप्ट करने के लिए यूज़ हो रहे हैं, दैट कम्स इन द मलेशियस सॉफ्टवेयर. ठीक है. सो मालवेयर. नाउ देर आर वेरियस क्लासिफिकेशन ऑफ मालवेयर. फर्स्ट वन इज़ वायरस. Virus have the ability to replicate themselves by hooking them to the program on the host computer like songs, videos, etc. And they may travel all over the internet. Another is worms. Worms are also self-replicating in nature but they don't hook themselves to the program. Third one is Trojan. The concept of Trojan is completely different from the virus and worms. The name of Trojan derived from the Trojan horse in the Greek, which explains
how Greeks were able to enter the fortified city of Troy by hiding their soldiers in a big wooden horse given to the Trojans as a gift. The Trojans were very fond of horses and they trusted the gift blindly. In the night, the soldiers emerged and attacked the city from the inside. सो इस जो मिथ है इस चीज़ से इस कॉन्सेप्ट से हमने ये ट्रोजन हॉर्स अपना एक वायरस का मालवेयर का नाम दिया हुआ है. ये क्या करता है, देयर पर्पज इज टू कंसील देमसेल्व्स इनसाइड द सॉफ्टवेयर दैट सीन लेजिटिमेट एंड व्हेन द सॉफ्टवेयर इज एग्जीक्यूटेड दे विल डू देयर टास्क ऑफ आइदर स्टीलिंग इन्फॉर्मेशन और एनी अदर पर्पज फॉर विच दे आर डिजाइन. क्लियर, इसका जो नोट्स दिया हुआ है जस्ट गो थ्रू द नोट्स, देयर आर सिंपल डेफिनेशन, नथिंग एल्स. See, so our next topic is what are the various information assurance. So information assurance means we are assuring that, जैसे कि हमने पिछले टॉपिक में पढ़ा कि हम एक इन्फॉर्मेशन सिस्टम को डेवलप करते हैं, डिज़ाइन करते हैं. सो इन्फॉर्मेशन एश्योरेंस दैट द फोर पैरामीटर्स विच वी हैव स्टडीज दैट इज CIA, कॉन्फिडेंशियलिटी, इंटीग्रिटी एंड ऑथेंटिकेशन. अगर हम उन तीन पैरामीटर्स को अचीव करते हैं तो हम ये कहते हैं अवर इन्फॉर्मेशन सिस्टम इज एश्योर्ड. ठीक है, सो इन्फॉर्मेशन एश्योरेंस इज ऑल अबाउट द एश्योरेंस ऑफ दोज पैरामीटर. इसके साथ ही साथ कुछ अदर पैरामीटर्स हैं जिसको भी हमें एश्योर करना होता है कि वो पर्टिकुलर अटैक्स या वो पर्टिकुलर थ्रेट्स हमारी सिक्योरिटी को हार्म नहीं कर रहे हैं. दैट इज डिनाइल ऑफ सर्विस अटैक, डायरेक्ट एसेस अटैक्स, eavesdropping, multi-vector polymorphic attacks, phishing, spoofing, tampering, etc. Tampering, like you all know that, tampering information means information को हमको change कर देते हैं. Phishing means हम जो e-transactions करते हैं उसमें हमारे जो card की detail होती है, जो हमारी particular bank की detail होती है, उसको हम कहीं पर data, कहीं तो वो save हो रहा होगा, वहाँ से हम उसको access करने की कोशिश करते हैं हमारे hackers. So there are several methods जिसके through हमारे information को हैक करने की, थैप करने की या हमारे प्रोसेस को हार्म करने की कोशिश पर्टिकुलर अटैकर्स करते हैं. नाउ व्हाट आर द वेरियस फैक्टर्स इन्वॉल्व इन रिस्क एनालिसिस ऑफ साइबर सिक्योरिटी, रिस्क एनालिसिस फॉर अ साइबर सिस्टम. सो स्टेप्स लाइक कंडक्ट अ रिस्क असेसमेंट सर्वे, अनदर इज आइडेंटिफाई द रिस्क, थर्ड वन इज एनालाइज द रिस्क, develop a risk management plan and implement the risk management plan and then again feedback and monitoring. Means हम एक particular method evolve कर रहे हैं, एक information system जो हमने बनाया हुआ है उसको secure करने के लिए. So there are separate statement, जैसे कि हमने पहले किया था कि हमें पहले problem identify करनी है. So similarly here also we are doing identifying the risk, then as per the risk we are analyzing the problem. Now we are developing a risk management plan, implementing that risk management plan and monitoring the risk and then taking the feedback whether it is resolved or not. There are two types of risk analysis. First one is qualitative risk analysis and another is quantitative risk analysis. There are simple definitions. So I request to all the students, please seriously go through the notes of first unit. जितना फिलहाल अभी इस फर्स्ट लेक्चर के कंटेंट में मैंने समझाने की कोशिश की है, मोटी मोटी सी चीज़ें, मेजर टॉपिक्स हमारे. अब इसके अलावा आपको जो भी डाउट्स हैं, यू कैन व्हाट्सएप मी, यू कैन कॉल मी.